بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هو الأول والآخر والظاهر والباطن، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا ومقتدانا أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأراضين مهدي المنتظر أرباهنا وأرباه العالمين لتراب مقدمه الفداء، ولعنة الله على آلائهم ومنكر فضائلهم وواصل حقوقهم إلى قيام يوم الدين. وقال الله تعالى وهو أصدق القائلين: قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. تمام سر حاضر کے تمام مومن مومنات کے لیے، تمام علماء کرام مراجع اعظم اور تمام شہداء ملت کے لیے، ہم سب کے آبا و اجداد اور رشتہ داروں کے لیے رحم اللہ من کر الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اياك نعبد و اياك نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا محمد وعلى محمد صلى الله عليه وسلم. جب امام حسین علیہ السلام مدینہ سے نکلے تو اپنا وصیت نامہ اپنے بھائی جناب محمد ابن حنفیہ یا محمد حنفیہ یا محمد اکبر یا محمد ابن علی کے حوالے کیا، اور اپنے مدینہ سے نکلنے کے سبب کی جانب توجہ دلائی اور ارشاد فرمایا کہ میں اکڑ تکبر فساد یا ظلم کے لیے مدینہ سے نہیں نکلا، میں صرف اور صرف اپنے جد رسول اللہ کی امت کی اصلاح کے لیے نکلا ہوں، میں چاہتا ہوں کہ امر بالمعروف کروں نہیں امر منکر کروں، اپنے جد رسول اللہ اور اپنے والد علی ابن ابی طالب کی سیرت پر عمل کروں. صلوات پڑھیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اس سے پہلے کہ اصل موضوع کی جانب آئیں اور آج دو موضوعات کو فوکس کریں گے، ایک عزاداری ہی سے ریلیٹڈ ہے اور ایک ہے امام حسین علیہ السلام کے صفی روں سے ریلیٹڈ. وہ کے مصائب ہوں گے جناب حضرت مسلم ابن عقیل کے، لیکن جو اور کچھ سفیر تھے امام حسین کے لیے جن کا ہمارے یہاں بالکل بھی ذکر نہیں ہوتا، ان کی جانب بھی توجہ دلائیں گے. اور محمد وعلی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اور اس سے پہلے ایک موضوع جو بعض دفعہ عام طور پہ مجالس میں پیش آتا ہے، وہ ہوتا ہے دوران مجلس موبائل کی رنگ ٹون کا یا بالآخر اس کی بیل کا، تو اس کی جانب توجہ دلائیں کہ ایک دفعہ ایک مجلس میں ہم کراچی میں تھے، وہ کہ عام طور پر ہم کوئی زیادہ کوئی غصے والی بات نہیں کرتے، لیکن اس دن ایک جگہ جو ہے وہ بڑی تیزی سے آواز آ رہی تھی موبائل پر جی، اور شیطان یہ کہہ رہا تھا کہ جس کا بھی موبائل ہے اس کو ڈانٹو. تو کئی دفعہ ایسا ہوا کہ ہم نے سوچا کہ سختی سے کہیں کہ بند کرنا چاہیے اور یہ کرنا چاہیے اور وہ کرنا چاہیے اور ہائے بھائی اور ہائے بھائی، پھر اس کے بعد میں نے کہا کسی کا بھی بیچارے کا بجرا ہوگا جانے میں چھوڑ بھی ہو جائے گا. پھر شیطان نے کہا کہ میں ڈانٹوں میں مسجد کا معاملہ ہے مجلس کا معاملہ ہے، تو پھر فریکشن فریکشن اور سیکنڈ میں ہم نے کہا لے لیں گے. کافی دیر تک کے بعد پتہ چلا وہ ہماری اب اگر اس دن ہم ڈانٹ دیتے وہ شیطان جو ہے ذرا حقیقت کسی اور کو خراب کرنے کے لیے نہیں کر رہا تھا، وہ ہمیں ہی خراب کرنے کے لیے. کیونکہ ذہن میں رہے کہ بعض دفعہ کسی کے خون کھلے بھی رہ جا سکتے ہیں، ناراض نہیں ہونا چاہیے، کوئی بھی جو ہے وہ دشمن نہیں، اس سے زیادہ کی توقع رکھنی چاہیے. کسی کے جسم سے نجاست بھی خارج ہو سکتی ہے، اور اگر کبھی ایسا ہو جائے تو ناراض نہیں ہونا چاہیے، بلکہ اللہ کا شکر کرنا چاہیے کہ ہمیں ایسا نہیں ہو رہا اور دوسرے کو ہو رہا ہے، تو اس کے لیے دعا کرنی چاہیے. یہ جو کنٹرول ہے ہمارا اپنی نجاست خارج ہونے سے بچانے کے لیے کنٹرول جو ہے، اس کو بھی اللہ کا شکر کرنا چاہیے، اور اگر کسی میں نہ ہو کچھ ہو جائے تو اس کے لیے بھی دعا کرنا چاہیے.
अगर कोई ऐसी सूरत में भी अपने ऊपर फखर करे तो इसके माना है कि वो अहंकार दिखा रहा है, तकब्बुर दिखा रहा है और अल्लाह की इस ताकत को मिसयूज कर रहा है। किसी भी लहजे हम भी किसी बीमारी में मुबतला हो सकते हैं। सलावत पढ़ें पर मोहम्मद तो पहली नशे में हमने तवज्जो दिलाई कि हक और बातिल को पहचानना चाहिए। हक के जरिए से बातिल पहचाना जाता है, बातिल के जरिए से हक पहचाना जाता है। अगर ये जो इसका सुलन चला हुआ है तमाम दुनिया में इसे फजाइल बयान करें, इसका अगला मसला मरहला क्या होगा कि हक और बातिल जो है वो पहचाने नहीं जाएंगे। हमारे बच्चे कहेंगे कि हमारे अब्बा ने हमें मौला अली के फजाइल बताए थे, हमारे टीचर ने या पड़ोसी ने या दोस्त ने जो है हमें मसलन जनाब सैयदा के घर का घेराव करने वालों के फजाइल बताए, ये भी अच्छे हैं वो भी अच्छे हैं। अगली जो रोशन फिक्री आ रही है वो आ चुकी है बाज जगह कि हम सिर्फ टीचिंग बताएं, हमें हत्ता नाम लेने की भी क्या जरूरत है, और ये आ चुकी है कि आप ये क्यों कहते हैं मसलन ये आयमा ने कहा, रसूल अल्लाह ने कहा, आप बताएं अच्छी चीजें जिसको करनी हुई करे लोग। उसका अगला मरहला क्या आएगा, इधर से भी अच्छा ले लो उधर से भी अच्छा ले लो, प्लुरलिज्म का सिलसिला चलेगा। एक शख्स होगा जो कहेगा मैंने दीन का ये भी ले लिया, फलाने दीन का ये भी ले लिया। उसी से रिलेटेड जो पहले गुफ्तगू हमने की कि हमारे यहाँ भी चल रहा है ये भी रजी अल्लाह वो भी रजी अल्लाह, हजरत हुजर बिन हुदाई रजी अल्लाह उनको कत्ल करने वाला माफिया भी रजी अल्लाह, जिनके लिए कत्ल किया जा रहा है, जिनको गालियां दिलवाने के लिए कत्ल किया जा रहा है, जिनको गालियां वो नहीं दे रहे, वो कौन, मौला अमीरुल मोमिनीन रजी अल्लाह। ऐना यही काम साबका मजाहिब में भी हुआ जिसकी हमने कल मिसाल दी, सेंट स्टीफन भी वलीउल्लाह और सेंट पॉल भी वलीउल्लाह, यानी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की राह में कत्ल होने वाले जनाब स्टीफन भी रजी अल्लाह सेंट हो गए वलीउल्लाह हो गए, और जो जनाब ईसा की दुश्मनी में दीन को बदल रहा है और उनके चाहने वाले को पत्थर मार पड़वा के स्टोन डेथ की सजा दिलवा रहा है वो भी रजी अल्लाह। हजरत यूशा इब्ने नून यशुआ द सन ऑफ नून वो भी बहुत अजीम, और उनके मुकाबले में जिन कुहैंस ने दुकानें खोली वो भी बड़े लोग हो गए। कुहैन कहते हैं हजरत हारून की नस्ल से चंद बड़े दर्जे के रैबाइज, तो वो नस्ल की वजह से क्योंकि रैबाई भी होते हैं उनको कहते हैं कोहिन, और उसी को हमारे यहाँ अरबी में और उर्दू में हम लोग कहते हैं काहिन। तो वो जो काहिन थे उन्होंने मुकाबला किया बाद का अंबिया को कत्ल करवाया। ये जो आप देखते हैं और आप सुनते हैं कि बनी इसराइल ने अंबिया को कत्ल किया, जो सुना आपने सोचा इसको, बनी इसराइल ने अंबिया को कत्ल किया, बनी इसराइल ने, बनी इसराइल कौन, हजरत याकूब के की नस्ल से, तो हजरत याकूब की नस्ल के अफराद ने अंबिया बनी इसराइल को यानी अपनी ही नस्ल के अंबिया को कत्ल किया। ये क्या माजरा था, ये माजरा वही था, ये भी रजी अल्लाह वो भी रजी अल्लाह, यानी दीन में तहरीफ हो गई। तहरीफ का नतीजा क्या हुआ, वो जो कोहिन थे बाज उन्होंने कत्ल करवाया किसको, अपनी दुकानें चलाने के लिए अपनी पावर के लिए किसको, अंबिया को कत्ल करवाया। अंबिया जो अल्लाह का दीन लेके आए थे वो कत्ल हो गए, जो खुद साख्त अफराद थे वो पावर में हो गए, जो यहूदियत में चेंज आया वो इस वजह से आया कि अंबिया कत्ल किए गए, जो लोग अपनी पावर चाह रहे थे उन्होंने दीन को भी बदला, तौरात को भी बदला और अंबिया को कत्ल किया। ऐनन यही काम आलम इस्लाम में हुआ कि आले रसूल को कत्ल किया। अब अगर आले रसूल से दुश्मनी करने वालों को और कातिलों को छुपाया जाए तो याद रखें ऐनन वही तहरीफ का सिलसिला होगा जो यहूदों में हुआ और जो नसारा में हुआ। इसी वजह से इस्लाम के दो अहम अरकान हैं कि अल्लाह रसूल और अल्लाह और अल्लाह के अंबिया और औसिया और मोमिनों से मोहब्बत करो और मोहब्बत का इजहार करो, अल्लाह रसूल और आयमा के दुश्मनों से नफरत करो और नफरत का इजहार करो, और इसी को कहा जाता है तबर्रा और तवल्ला, लेकिन इसका जो सही तलफ्फुज़ है वह है तबर्री व तवल्ली, और इसके माना है बेजारी। आज के दौर में कहा जाए कि इल्मी एतबार से गुफ्तगू की जाए और पहचानवाया जाए कि ये थे और इसके दुश्मन ये थे,
बिल्कुल वैसे ही जो अक्ल शऊर कहता है कि जालिम और मजलूम को एक लेवल पे ना रखा जाए, ये अकली तकाजा है। अब अगर कोई चाहता है कि इंसानियत की खिदमत हो अकली हुक्म को खत्म करके, अकली हुक्म क्या है कि मजलूम से मोहब्बत की जाए, जालिम से नफरत की जाए, ये फितरी और अकली हुक्म है। अगर कोई इसका गला घोट के समझता है कि इंसानियत परवान चढ़ेगी तो वो इंसानियत को परवान चढ़ाए और मोहम्मद वाले मोहम्मद सर तो खून इमाम हुसैन ने दीन को बचाया, असीरान करबला ने खून इमाम हुसैन को बचाया, और आजादारी इमाम हुसैन ने असीरान करबला की मजलूमी और असीरी को भी बचाया और इमाम हुसैन के खून को भी बचाया। नतीजतन आजादारी की वजह से आज दीन बाकी है। वो दीन कैसे बाकी है? आज अगर आप या हुसैन करना छोड़ दें, सिया परचम सिया लिबास और ये सब कुछ छोड़ दें, तो थोड़े दिन में यजीद भी रजी अल्लाह ताला अन्हु और हुसैन भी रजी अल्लाह ताला अन्हु बराबर हो जाएंगे, फकत 20-25 साल जाएंगे। ये वजह कहा जाता है कि आजादारी का कोई भी अगर काम है तो वह अफजल तरीन इबादत है। ये वजह है कि मराज उजाम ने फतवा दिया रिवायात को मद्देनजर रखते हुए, हर वो काम जो इमाम हुसैन के गम को प्रोमोट करता है, उजागर करता है और मोमिन को गम में मुब्तला करता है और उससे इमाम हुसैन की मजलूमियत वाज़ह होती है, वो कोई भी काम हो किसी भी कल्चर में हो, वो बेहतरीन खिदमत है इस दीन। तो शहादत इमाम हुसैन के बाद जो आजादारी का सिलसिला हुआ कहा जा सकता है कि वो वही मक्तल से शुरू हुआ। किस सूरत में? कि बीवियों ने गिरिया किया। ये आजादारी का सिलसिला बड़ी तेजी से आगे बढ़ाएंगे, बढ़ते चलता कहां तक आ गया? कूफे में आया। कूफे से कहां तक आया? दमिश्क में आया। दमिश्क से कहां पर आया? रहा होने के बाद दोबारा करबला में यह सिलसिला हुआ। करबला से जब बीवियां रुखसत हुई, अहले हरम रुखसत हुए तो मदीने में, मदीने में जाकर यह सिलसिला और भी मुनज्जम तरीके से हुआ। हत्ता इमाम ज़ैनुलाबिदीन अलैहिस्सलाम खाना पकवाते थे और खवातीन के लिए एहतमाम करते थे, मर्दों के लिए एहतमाम करते थे, और ये था कि ये बकी में जाएं और वहां पर गिरिया करें। और ये खवातीन जब निकलती थी तो तनहा नहीं निकलती थी, ये खवातीन बच्चों के साथ निकलती थी, घर के मर्द भी होते थे, ये सब के सब बकी में जाते थे। और इस पहली आजादारी के जो समझे बानी थे माली एतबार से और दीगर एतबार से, हर एतबार से तो इमाम ज़ैनुलाबिदीन ही थे बिला शक। अब पहले शहादत इमाम हुसैन से लेके इस मरहले तक, लेकिन खास अहतमाम जो किया तो इमाम ज़ैनुलाबिदीन अलैहिस्सलाम ने किया, और इस आजादारी को जो सही माना में मजबूत किया वो हजरत ज़ैनब सलामुल्लाहि अलैहा ने शुरू से किया, फिर मदीने में किया हजरत उम्मे कुलसूम सलामुल्लाहि अलैहा ने शुरू से किया, मदीने में किया बाकी अज़वाज इमाम हसन इमाम हुसैन और दुख्तरान इमाम हसन इमाम हुसैन ने शुरू से आजादारी का सिलसिला किया और मदीने में और ज्यादा परवान चढ़ाया। लेकिन दो हस्तियां ऐसी थी कि जो उन्होंने शुरू से आजादारी का सिलसिला नहीं किया क्योंकि वो वहां पर नहीं थी। उनमें से एक थी जनाब हजरत फातिमा किलाबिया के जो मशहूर है जनाब हजरत उम्मे बनीन सलावतुल्लाह व सलामुहु अलैहा। वो ऐसे मरसिये पढ़ती थी कि लोग गिरिया करते थे, हत्ता मरवाने मरमून खबीस तक से नकल है कि वो भी एक दिन रो पड़ा। लेकिन रोना कैसा था कि उसे मसाइब का एहसास हुआ, और शायद उसकी एक वजह क्या हो, क्योंकि एक वक्त ऐसा आता है कि इंसान कितना भी खबीस हो कभी कभी जो है वो सोचता है कि मैंने गलत किया, और वो शायद उसने कब सोचा हो कि जिस वक्त खुद उसकी माँ बहनों की इज्जत खतरे में थी वाकई हर्रा में, तो उसने अपनी माँ बहनों को रखवाया था इमाम ज़ैनुलाबिदीन के पास, और इमाम ज़ैनुलाबिदीन और सिखर की खवातीन की इज्जत और आबरू का दिफा किया था, और उन्हीं खवातीन में से खातून के जिनको बिल्कुल भी नहीं जाना जाता और आज़ादारी की इमाम ज़ैनुलाबिदीन और जनाब ज़ैनब और जनाब उम्मे कुलसूम और जनाब हज़रत उम्र बनीन के साथ साथ अगले मरहले में थी, वो थी जनाब हजरत मुस्लिम इब्ने अकील की बहन जनाब हजरत उम्मे लुक्मान। उम्मे लुक्मान हजरत ज़ैनब सलामुल्लाहा की साथियों से थी और इल्मी एतबार से और फजल के एतबार से मौला अमीर की दुख्तरान में हजरत ज़ैनब सलामुल्लाहा थी, जो हजरत अली हजरत अकील की दुख्तरों में से हजरत उम्मे लुक्मान थी, जो बहुत ही बुलंद मकामात पे फाइज थी। हत्ता जनाब ज़ैनब सलामुल्लाहा की मुशाविर थी, हत्ता जनाब ज़ैनब सलामुल्लाहा की खिदमत गुजार थी, उनको मशवरे तक देती थी, और आज़ादारी की जो पहली बानी में से थी मदीने से वो हजरत उम्मे लुक्मान और हजरत उम्मुल बनीन सलामुल्लाहा और हजरत अकील के खानदान और बाकी बनी हाशिम की खबर थी।
अब ये सिलसिला आयमा की जिंदगी में चलता चला गया, काफी तवील सिलसिला है, बड़ा खुलासा करके बयान करें। तमाम आयमा ने आजादारी इमाम हुसैन पर तवज्जो दिलाई और इसमें जो है मुख्तलिफ तरीकों से तवज्जो दिलाई। अब ये तरीके क्या थे कि सलीस तरीके से मक्तल बयान किया, वो खुद आयमा ने बयान किया, अपने शागिर्दों से कहा, रिवायतों की सूरत में मक्तल बयान हुआ, बाद में इन्हीं मसाइल को अशआर की सूरत में बयान किया जाता था और आयमा अलैहिस्सलाम उन शोरा की हौसला अफजाई फरमाते थे। वजह क्या है कि यह बेहतरीन मीडियम था कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के मसाइल को आगे फैलाया जाए। उन्हीं में से तरीका था कि इमाम ज़ैनुलाब्दीन अलैहिस्सलाम गिरिया फरमाते थे, उन्हीं में से तरीका था कि कसाई की दुकान से भी गुजरते थे तो जानबूझ के मौजू को निकालते थे कि जब ये तुमने जानवर ज़बह किया था तो पानी पिलाया था। यानी माशाल्लाह माशाल्लाह के समझ रहे हैं कि इमाम ज़ैनुलाब्दीन हर दफा एक ही सवाल करते थे, माशाल्लाह हर दफा मसलन एक माशाल्लाह के पूरे बच्चों वाला सब ना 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 हर दफा लोगों के जमीन को झंझोड़ते थे, इस बकरे के जरिए से इस जानवर के जरिए से तवज्जो दिलाते थे इमाम हुसैन की प्यास और मजलूमियत और उनके जवाब। हज में हाजी मसरूफ होते थे, इमाम ज़ैनुलाब्दीन अलैहिस्सलाम को दुनिया भर के हाजी देखते थे और कहते थे कि ये फर्जंद आले रसूल गिरिया कर रहे हैं, क्यों गिरिया कर रहे हैं, सब जवाब देते थे क्योंकि इनके वालिद को कत्ल किया गया, खुफियों को असीर किया गया। इमाम ज़ैनुलाब्दीन एक लहजे के लिए भी इमाम हुसैन की मजलूमियत को जिस जिस तरीके से हो सके आगे बढ़ाने की किसी एतबार से भी कोताही नहीं फरमाते थे। अगले मरहले में ये काम बाकी आइमा अलैहिस्सलाम ने किया। अब एक तारीखी चीज की जानिब आपकी तवज्जो दिलाई जाए और हर मुहर्रम में हम तवज्जो दिलाते हैं क्योंकि हम ये समझते हैं कि उनका हम पर बहुत हक है। हाँ, हम बादशाह परस नहीं है, हाँ किसी बादशाह ने अच्छा किया है तो उस अच्छी बात के हम तरफदार हैं, लेकिन बादशाह ने गलत किया है तो वो गलत है। हम दीगर मजाहिब की तरह से बादशाहों को ज़िल्ले इलाही खलीफतुल मुस्लिमीन अमीरुल मोमिनीन नहीं कहते क्योंकि उनके मजहब में बाज़ मुसलमानों के अकायद में हर वो बादशाह जो पावर में आ जाए वो क्या होता है, उलामा होता है, उसकी इताअत वाजिब होती है। ये ना समझे कि ये फकत ये पब्लिक की बातें हैं, ये ना समझे कि फकत ये सऊदियों की बातें हैं, ये ना समझे कि फकत बादशाहों की बातें हैं, ये उनके फुकाहा के फतवे हैं और वो फरमाते हैं कि खलीफा बनने के तरीकों में से तरीका क्या है कि जो दुनिया के सामने नहीं है अभी तक, ये बाहर मीडिया पे आना चाहिए। खलीफा बनने के तरीकों में से एक तरीका है बिलकहर बलगलब, जंग करो, कत्ले आम करो, पावर हाथ में ले लो, खलीफा बन जाओ। आप समझते हैं आईएसआईएस जो है वो गलत कर रही थी, हाँ वो गलत कर रही थी अहले बैत के मुताबिक, वो अपने फिक्र के मुताबिक बिलकहर बलगलब। सऊदियों ने वही काम किया, कत्ले आम करके खलीफा बन गए। बनू अब्बास ने वही काम किया कि बनू उमैया के खिलाफ बोलना हराम था, उनके खिलाफ कुछ करना हराम था, लेकिन जब बनू उमैया को उन्होंने कत्ल किया, बनू उमैया को कत्ल करने के बाद उनकी कब्रों को खोद के जो मिला जला दिया, मुआविया की कब्र खोदी जला दिया, यजीद की कब्र खोदी जला दिया, मरवान की कब्र खोदी जला दिया, मगर एक कब्र बाकी रखी, वो कब्र किसकी थी, मुआविया इब्ने यजीद की, यानी यजीद के बेटे की, क्यों, क्योंकि अहले बैत का जाने वाला। अब बनु अब्बास के ऊपर हराम बनु उमैया के खिलाफ बोलना क्योंकि वो औलुल अमर थे, लेकिन जब ये पावर में आ गए तो क्या हुआ, हुक्म क्या आया, इताअत वाजिब है। क्यों इताअत वाजिब है, ये खलीफा बन गए, कैसे खलीफा बन गए, बिल कहर व गलबा। ये जो लफ्ज है बिल कहर व गलबा, ये इल्मे कलाम का एक हिस्सा है हमारे बाज मुसलमान मजाहिब का, ये खलीफा बनने के तरीकों में से तरीका क्या है, कत्लेआम करो, सलावत पढ़ो मोहम्मद पर। तो हम नहीं कहते कि हर बादशाह अच्छा है ना, किसी ने अच्छा किया हो अहले बैत का चाहने वाला है, बुरा किया हो सजा मिले। तो ये आजादारी का सिलसिला चलता चला गया। इस आजादारी को आज जो आप देखते हैं कि जो रोडों के ऊपर ये तफसील से जुलूस का सिलसिला जो है ये कहां से है, तो शियों को जो मुख्तलिफ नाम दिए जाते हैं राफिजी, या मिसाल के तौर पर राफिजी जो बहुत अच्छा लगा, इससे बेहतर कोई लगा नहीं है। राफिजी के माने कुछ लोगों को छोड़ने वाले, वो कहते हैं क्योंकि इन्होंने इतने लोगों को छोड़ दिया है, उनको खास खास चंद और दो चार अफराद को, तो ये राफिजी है। वो कहते हैं अगर वाकई उनको छोड़ने की वजह से हमें लकब मिला है तो इससे बेहतर कोई लकब नहीं है, अल्लाह का शुक्र है कि हमने उन्हें नहीं पकड़ा।
और यहां हमें खासियत लगाते हैं कि छोड़ने के दो माना होते हैं, पकड़ के छोड़ दिया। अल्लाह का शुक्र है कि उसके दामन को पकड़ा ही नहीं था। अगर इस वजह से हमें बुरा समझा जा रहा है तो इससे बढ़कर कोई सरकत आज नहीं हो सकता। उन्हीं में से लकब हमें दिया जाता है वो क्या है, सफ़वी। अगर आप आर्मी वेबसाइट पर जाए तो वहां आपको मिलेगा सफ़वी। सफ़वी क्यों, कि सफ़वियों ने मकतब अहले बैत की खिदमत की, और सफ़वी खुद सादात थे। और एक हमें लकब दिया जाता है वो क्या लकब दिया जाता है, वो लकब दिया जाता है गोई। उन किताबों में जाएं तो कहते हैं अशीई अस्सतई अलबोई। तो अगर बोई क्या चीज है तो हमें भी नहीं पता। असल में जो पहले हाकिम थे, सबसे पहले जिन्होंने हुकूमत हासिल की ईरान के शुमाल में, और सबसे पहले जिन्होंने शिया इस्नाशरी हुकूमत बनाई, वो थे आले बोया। बेवाओ ये है आले बोया। खुदा उनकी दर्जात की बलंद, खुदा उनके दर्जात बलंद फरमाए, उनकी दर्जात की बलंदी के लिए, जो उनके अगर गुनाह हैं उनकी माफी के लिए, मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पीछे वाले भी आगे तशरीफ ले आए, आगे बोया जो थे ये पहले हाकिम थे जिन्होंने मजहब हक्का है अहले बैत को, इस्नाशरियत को ऑफिशियली एतबार से जो है ईरान के शुमाल में नाफिज किया। और फिर इन्होंने पावर हासिल करते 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 तकरीबन 352 में बगदाद को भी कंट्रोल कर लिया। और ऐसा बगदाद को कंट्रोल किया था कि बगदाद में एक हुकूमत चल रही थी अब्बासियों की, लेकिन बगदाद में कंट्रोल संभाल लिया था। और इन्हीं के बाद से ईद गदीर ऐलान होने लगी थी, इन्हीं के बाद से ऐलानन अली नबीउल्लाह का सिलसिला शुरू हुआ था, और इन्हीं के बाद से और इनके जमाने में सबसे पहले दुनिया भर में सबसे बड़ा आशूर का सिलसिला शुरू हुआ। लिहाजा इन्होंने हुक्म दिया था पूरे बगदाद में तातील कर दी जाए, मर्द औरत घर से बाहर निकलें, आजादारी करें, खवातीन अपने चेहरे पे, मर्द अपने सीने पे, सया परचम हो, सया चादरें हो, सया परचम लहराए जाएं। उन्हीं के जमाने से फिर आशूर में और अय्याम अज़ा में सया परचम लहराने का ये ऑर्डर आया था। ये काम अहले सुन्नत के लिए इशिया करें। तो आले गोया में थे जिनका नाम था अहमद और उनका लकब था उज़्ज़ुद्दौला दैलमी। उनके जमाने में 352 में पहला आशूर हुआ, फिर यह सिलसिला बाकी रहा यहां तक के दोबारा जो है उनका सिलसिला खत्म हुआ। लेकिन इस दौरान उन्होंने इतनी खिदमत कर दी थी कि आजादारी इमाम हुसैन जो 352 से पहले छुप के होती थी, फिर वो गली कूचों में आ चुकी थी। सलावत पढ़ें पर मोहम्मद तो करबला के शहादत इमाम हुसैन से लेकर 352 बड़ी तेजी से आपको हमने बताया किस तरह से आजादारी पहुंची। अब याद रखें कि आजादारी जो है असल जो चीज है जो बड़ा शोर मचाया जाता है। इस वक्त बाद हमारे दोस्त अहबाब भी शोर मचाते हैं, हाय बेला भाई बेला, फलसफे कयाम इमाम हुसैन, फलसफे आजादारी। याद रखें फलसफे कयाम इमाम हुसैन और फलसफे आजादारी में जो सबसे अहम चीज है मारफत इमाम है। आजादारी का जो सबसे अहम मौजू है वो जानशीन रसूल अल्लाह को क्लियर करना चाहिए। शहादत इमाम हुसैन के पीछे जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम था वो यही था कि इमाम वक्त की मुखालफत थी। और जो आजादारी का अहम तरीन मौजू याद रखिए, अहम तरीन जो मौजू है आजादारी का वो क्या है कि किसी भी तरीके से आप दुनिया को आगाह करें इमाम हुसैन की मजलूमियत के बारे में। और वो तरीका हलाल हो, हराम तरीके से नहीं हो सकता, हलाल तरीका। अब वो हलाल तरीका क्या है कि बहुत सारी चीजें ऐसी हैं कि जिसमें हमें फख्र करना चाहिए कि मॉडर्न आर्ट को या सिंबल्स को या लोगोस को हम लोगों ने बहुत पहले इस्तेमाल करना शुरू किया इमाम हुसैन के हदफ को बयान करने के लिए। लेकिन अल्लाह सुभानहू व तआला ने इससे पहले ही हमें हुक्म दिया था कि जिस तरह आजादारी में हमने इमाम हुसैन
और اصحاب امام حسین اور انصار امام حسین اور اہل بیت امام حسین اور اسیران کربلا کی مختلف چیزوں کو ہم نے عزاداری کے ذریعے سے زندہ رکھا. اللہ نے ہمیں حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل اور حضرت ہاجرہ کے کچھ اعمال کو زندہ رکھنے کے لیے حج دیا تھا. حج میں کچھ کرنے کی چیز نہیں ہے, یاد رکھیں, صرف ایک تربیہ ہے, پڑھنے کی تو چیز ہے, سوری پڑھنے کی چیز صرف ایک تلبیہ ہے. اور کیا چیز ہے؟ دو رکعت نماز ہے طواف کی, دو رکعت نماز ہے کون سی؟ طواف و نسا کی. باقی آپ عرفات میں جائیں, بیٹھے رہیں, سو جائیں یا باتیں کریں, محشر میں آپ کو جا کے وہاں رکنا ہے, کچھ کریں. مینا میں کیا کرنا ہے؟ جا کے آپ کو رکنا ہے. طواف میں کچھ پڑھنے کی آپ کو واجب نہیں ہے, بہت سارے صفا مروہ میں کچھ واجب نہیں ہے, مستحب. پورا حج در حقیقت کیا ہے؟ حضرت ابراہیم, حضرت اسماعیل اور حضرت ہاجرہ کی یاد, ایک تمثیل ہے. صاف الفاظ میں کہا جائے, کہ مثال کے طور پر ان کی نقل اتاری جا رہی ہے. نقل کیوں اتاری جا رہی ہے؟ کہ جو سازش تھی حضرت اسماعیل کے خلاف اس کو کہیں بھلا نہ دیا جائے. اب آپ کو تعجب ہوگا حضرت اسماعیل کے خلاف کیا سازش تھی؟ حضرت اسماعیل کے خلاف سازش یہ تھی کہ حضرت ابراہیم نے جو قربانی دی تھی حضرت اسماعیل کی دی تھی, لیکن حضرت اسماعیل کے مخالف جو تھے جناب اسحاق کے ماننے والے, وہ آج بھی کہتے ہیں کہ یہ قربانی جو ہے وہ اسماعیل کی نہیں تھی, وہ اسحاق کی تھی. لیکن اس چیز کو اللہ نے باقی رکھنے کے لیے حج بھی دیا, عمرہ بھی دیا, اور ساتھ میں تمام مسلمانوں کو قربانی کے لیے دیا, تاکہ کلیئر رہے, یاد رہے, کوئی بھلا نہ سکے اس واقعے کو کہ یہ قربانی حضرت ابراہیم کی تھی کی جانب سے تھی ایک, اور یہ قربانی اسحاق کی جناب اسحاق کی نہیں تھی بلکہ جناب اسماعیل کی تھی. اور جناب ہاجرہ کی یہ توہین کی جاتی تھی کہ یہ کنیز اور یہ کنیز زیادہ ہے, تو ان کا احترام کروایا گیا کس کے ذریعے سے؟ حج کے ذریعے سے, عمرے کے ذریعے سے, اور اس قربانی کے ذریعے سے. تو جس طرح سے حج ایک در حقیقت تمثیل ہے, اس ان ہستیوں کے اعمال کی تمثیل ہے, آزاداری امام حسین بھی در حقیقت شہادت امام حسین, اسیران کربلا کی مظلومیت کی تمثیل ہے. بس مراجے کا حکم کیا ہے اب یاد رکھیں, بڑا شور مچ رہا ہے. کیا شور مچ رہا ہے؟ فلسفہ آزاداری, فلسفہ قیام امام حسین. جو شور مچاتے ہیں ان سے ہم کہتے ہیں ایک لسٹ بناؤ, ہمیں بھی دو ذرا, ہم دیکھیں تو صحیح, ایک لسٹ بنا کے دے دو تاکہ ہم پھر ڈسکس کریں اسے. اصل فلسفہ قیام امام حسین کیا ہے؟ امامت کا. پورا دین خطرے میں تھا, لیکن دین کس وجہ سے خطرے میں تھا؟ امام کو نہیں پہچانا جا رہا. امام کا انکار ہوا تو یہ نوبت آئی تھی, سب کچھ رسول اللہ کے بعد سے امام کا انکار ہوا تھا تو نوبت آئی تھی. اگر امام کا انکار نہ ہوتا تو یہ نوبت نہ آتی. امام کا انکار ہوا تھا تو جناب سیدہ کی پسلیاں ڈوبی تھی. امام کے مقابلے میں کسی کی بیعت لینے کے لیے لوگ گھر میں داخل ہوئے تھے تو جناب سیدہ کے تازیانہ پڑا تھا. اور عزاداری کا اصل ہدف کیا ہے؟ کہ اس امامت کو زندہ رکھا جائے, اور جو کچھ امام حسین کے ساتھ ہوا اس کو زندہ رکھا جائے. اب اس میں یہ والی بات کہ انڈیا میں یہ ہوتا ہے, پاکستان میں یہ ہوتا ہے, کہیں بھی جو کچھ ہوتا ہو جو حلال طریقے سے ہے اس کو افورڈ کریں. حتیٰ بڑے کھل کے کہیں کہ اس کو لوگ عام طور پر جرات نہیں کرتے. مسئلہ آ گیا کما گیا زنجیر کا, جس کے آپ مقلد ہیں اس کے اعتبار سے کریں گے. جنہوں نے منع کیا ہے وہ بھی دشمن نہیں ہے, جنہوں نے ہاں کہا ہے کہ جائز ہے شرائط کے ساتھ وہ بھی دشمن نہیں. آپ کا کام ہے جس کی آپ تقلید کرتے ہیں اس کے حساب سے کریں. ہم نے بھی ساری زندگی نہ کما کا ماتم کیا نہ زنجیر کر دیا, لیکن ہم فتویٰ وہ بتاتے ہیں جو جس کا مقلد ہے اس کا فتویٰ بتاتے ہیں. اپنے ذوقیات کو شامل نہ کرنا, جس کا جو مقلد ہے اس کا فتویٰ بتاتے ہیں. لیکن سب سے اہم چیز کیا ہے؟ وہی اب آپ کو ایک واقعہ سنائیں تو آپ کو تعجب ہوگا کہ عزاداری میں بعض دفعہ بعض چیزیں دوسروں کو عجیب لگتی ہیں, ہمیں بھی دوسروں کی عجیب لگتی ہیں. مثال کے طور پہ ایران, عراق میں, کویت میں, لبنان میں, جب تک ایک اسٹیج کا سا سلسلہ نہ ہو جائے جس کو شبی خانی کہا جاتا ہے,
और अगर जदीद अल्फाज में कहा जाए जैसे कि कोपरा ना हो जाए, वहां पे लोग होते नहीं है। जिस तरह हमारे यहाँ हदीस के साथ से महफिल शुरू होती है और सोज और शाम से, लेकिन इस खिताब को अहम माना जाता है, बिल्कुल इसी तरह से जो कुछ उनके यहाँ पढ़ लिया जाए उनको नहीं असर होता। असल मजलिस जो है वो होती ही वहां से जहां से एक रोजा खानी शुरू होती है, जहां से एक शबी खानी मानकर शुरू होती है। शबी खानी क्या चीज है? जैसे कि स्टेज, जैसे कि ओपरा, उसके बगैर नहीं उनको समझ में आता, उसके बगैर उनको नहीं होता। लिहाजा उलमा का क्या फतवा है कि अगर इससे इमाम हुसैन का काम प्रमोट हो रहा है जायज, लिहाजा पूरे ईरान में, इराक में, कुवैत में, लुबनान में, बहरीन में, हर जगह शबी खानी है। इंडिया पाकिस्तान में है नहीं है, आप रोकेंगे कहा जाएगा आप इंडिया पाकिस्तान में नहीं करें, लेकिन आप वहां जाके नहीं रोक सकते। मैं अपने उस्ताद के पास था जिन्होंने इमामा बनाया था आयतुल्लाह अल उज़्मा मुफ्ती शिया, कि अल्लाह उनके दर्जात को बुलंद से बुलंद फरमाए। एक दफा मैं उनके पास बैठा हुआ था, कुछ खास सवाल जवाब में हम लोग बातें कर रहे थे, तो दूसरे कमरे में एक दूसरे आलिम थे काफी बुजुर्ग से, तो वो बैठे थे। तो उन्होंने मुझे वाकई के तौर पर बताया कि देखो जो शेख बैठे हुए हैं ना, तो मैंने देखा, कहने लगे ये जो है रशिया से आए, उस जमाने में वो रशिया ही था, अलग नहीं हुआ था, डिवाइड नहीं हुआ था। मैंने कहा तो कहने लगे एक दफा ही आए थे, तो इनको मैं ले गया मदरसे हुज्जतिया, मदरसे हुज्जतिया के इंडिया पाकिस्तानी जिसमें होते थे, तो उन्होंने कहा कि मैं ले गया हिंदियों की मजलिस में, हिंदियों से उनकी मुराद रहती है इंडियन पाकिस्तानी, इनको मैं ले गया हिंदियों की मजलिस में, और ये बहुत नाराज हुए, उनको बहुत गुस्सा आया, और ये बड़े गुस्से वाले, इनको मैंने बड़ी मुश्किल से ठंडा किया और इनको मैं लेके निकला कि चलो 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 अभी जल्दी नहीं। पहले कि जानते हो ना किस चीज़ को गुस्सा आया था, देखिए ये होता है फर्क कल्चर का। मैंने कहा नहीं, कहने लगे मजलिस के बाद हिंदी तालिब इल्म बिस्किट बांट रहे थे, बिस्किट, बिस्किट को ईरान में क्या कहते हैं? शीरीनी। अयाम अजाम में बिस्किट बांटना वहाँ बुरा समझते हैं, लिहाजा आपको या वहाँ खजूर मिलेगी या चाय मिलेगी या खाना मिलेगा, ये कल्चर का फर्क। बस अगर इंडिया में कोई हलवा खिलाता है या पाकिस्तान में मिठाइयाँ खिलाता है या फिरनिया खिलाता है, वो इमाम हुसैन के खातिर खुशी में खिलाता है, ये फर्क है कल्चर। उन्होंने कहा कि चलो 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 चलो, सब बहस नहीं करो, ये हिंदी में होता है, इनको करने दो। वो रशिया से आए थे, नाराज हो रहे थे। इसे कहते हैं फर्क होता है। हमें शबी खानी नहीं अच्छी लगती, वहां पर शबी खानी होती है। हमें हलवा मिठाई पे तो ही नहीं लगता, उनको तो ही लगता। आप सर्च करें जाके मुहर्रम इन तुर्की, तो वहां भी आपको चीज नजर आएगी जो मुझे तो बहुत अच्छी लगती है। यानी जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह की मज़लूमियत को बयान करने के लिए बेहतरीन चीज है, जो हमारे इंडिया पाकिस्तान में है, ईरान इराक में नहीं है, वो तुर्की के शियों में है। अभी आप जाके सर्च कीजिएगा, लिखे मुहर्रम इन तुर्की, वो क्या चीज है? तमाम खवातीन जो है ना वो या ज़ैनब करके नारे लगाती हैं और उनके हाथ में हथकड़ियां होती हैं। ये अलामत किस चीज की है? हजरत ज़ैनब की असीली। तो याद रखें, आजादारी में हर चीज किसी ना किसी चीज को बयान कर रही है। हमारा काम है कि उस चीज को अपने दरमियान भी क्लियर करें और बाकी लोगों के दरमियान भी क्लियर करें। मिसाल के तौर पर बाज दफा सवाल होता है कि इराक में जो बैंड वगैरह हैं वो क्या है? याद रखें, म्यूजिक अलग चीज है, अलबत्ता म्यूजिक हलाल भी है हराम भी है, लेकिन याद रखें कि मार्शल बैंड अलग चीज होती है, म्यूजिक अलग चीज होती है। और मार्शल बैंड को हमारे यहाँ फिक्र में भी कहा जाता है आलातुल हर्ब, वो जंगी चीजें काउंट होती है। वहां जब दस्ते निकलते थे तो इस उनवान से निकलते थे कि जब बच्चों बच्चे दहल जाते थे, फौजें आती थी, बीवियां दहल जाती थी जब फौजें आती थी, और वहां से दोस्तों में से आने वाला कोई नहीं था तो बच्चे दहल जाते थे, तो जब यहां से जुलूस निकाले जाते थे तो ये बैंड बजाए जाते थे कि हम अब ज़ैनब की फौज हैं, हम हुसैन की फौज हैं। तो वहां पर जब बैंड बजाए जाते हैं ईरान में, इराक में, तो वो मार्शल बैंड, मार्शल म्यूजिक या समझे बैंड, और उसके पीछे एक अलग हदफ है जो हमारे यहाँ के मोमिन को ईरान इराक में समझ में नहीं आता। सलावत पढ़ें पर मोहम्मद वाले, तो आजादारी के बारे में और भी तवज्जो दिलाएंगे कि लोग अपने आप को मॉडर्न बनाकर इस गुनाह में शरीक ना हो।
यानी हम बहुत बार से कहते हैं किसी को गुनाह करना है और गुनाह करना, गुनाह की बहुत सारी अकसाम है, हम नहीं कहते गुनाह करें, अल्लाह सबको महफूज रखते हैं, लेकिन आज़ादारी इमाम हुसैन में रखना ना करें, आज़ादारी इमाम हुसैन को खराब ना करें, आज़ादारी इमाम हुसैन की अहमियत को खराब ना करें। अगर आपके घर में कोई कहता है कि मैं ज़मीन पर सोऊंगा, यानी आप किसी उस पर सोने दो, उसको दिल चाह रहा है हमें इमाम हुसैन को इस तरह से करने करने खराब ना करें, आप नहीं करना चाहते ना करें, बस जहां दुनिया में जाएं मुख्तलिफ तरीके, जहां दुनिया में जाएं मुख्तलिफ तरीके, हर तरीके के पीछे और बयान करेंगे मुख्तलिफ चीजें कि उसके पीछे एक हदफ है, हदफ क्या है, हमें इमाम हुसैन को, शहादत इमाम हुसैन को और वाक़े करबला के किसी एक मौजू को उसके जरिए से क्लियर किया जाता है और कोशिश की जाती है कि उसके जरिए से उस मज़लूमियत की जाने तवज्जो दिलाई जाए। सलवात पढ़े पर मोहम्मद पर आज की रात मंसूब है जनाब मुस्लिम से, अफ़ो के वक्त कम है, बड़ी तेजी से तवज्जो दिलाएं कि शहीदान करबला में जब कहा जाता है उसको तकसीम किया जा सकता है वो शहदा के जो उसी दिन शहीद हुए और वो शहदा जो आशूर से पहले शहीद हुए, वो भी शहीदान करबला में से, हजरत मुस्लिम शहदा करबला में है कि नहीं है, क्योंकि वो करबला में नहीं शहीद हुए, आशूर के दिन तो शहीद नहीं हुए। आया हजरत मुस्लिम पहले शहीद हैं शहदा करबला में से ना, आया हजरत मुस्लिम सिर्फ एक सफीर है इमाम हुसैन के, ना, हाँ इमाम हुसैन के सफीरों में सबसे बुलंद वही है, उनको माशाल्लाह नीचे लाने की बात नहीं हो रही, बात ये हो रही है कि हमारा काम ये नहीं है कि किसी के जिक्र को कम करें, माशाल्लाह माशाल्लाह, हमारा काम ये है कि अब इतने सदियों के बाद भी बताया करबला को अगर पहचान लिया जाए तो वो मजाका है। बाद दफा बाद मोमिन ने कहा मौजू मुश्किल है किसको याद रहेगा, हमने कहा पहली दफा याद नहीं रहेगा, बाद में तो याद रहेगा कम से कम। बस याद रखें इमाम हुसैन के एक सफीर जो सबसे पहले शहीद हुए वो थे बसरा जाने वाले के, जिनका नाम था जनाब सुलेमान बिन अबी अज़ीन, और ये सबसे पहले शहीद हुए और इनको भी शहीद किया गया था वहां के दारुल अमारा की बुलंदी से उनको फेंका गया था, जनाब हजरत सुलेमान बिन अबी अज़ीन, इनकी शहादत के बाद यजीद ने भेजा था उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद को कूफे की जाने, बल्कि कूफे की जाने निकलने वाले थे तो उसी दरमियान गिरफ्तार किया था जनाब अब्दुल्लाह इब्ने रज़ीन को। अब यहां से उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद के जो बसरे का गवर्नर है इसी को बैकवक गवर्नर बना दिया है कूफे का, बशीर बिन नौमान को हटाकर। अब उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद दो जगह गवर्नर है, अभी यहाँ का बसरे का भी है, अभी यहाँ कूफे की जाने भी जा रहा है। बसरे में जनाब सुलेमान बिन अबी रज़ीन को कत्ल करके अब निकला है कूफे की जाने, अब जाके इसको मुकाबला करना है जनाब मुस्लिम से, वो पहले शहीद हो चुके हैं। बस शहदाए करबला में जो पहले शहीद है वो जनाब हजरत सुलेमान बिन अबी ज़ईन है। सलवात पढ़े पर मोहम्मद अब कूफे में भी जो है इमाम हुसैन के दो और सफीर गए, दो और अफराद गए थे इमाम का नुमाइंदा बन के, मेन हजरत मुस्लिम थे, याद रखें हमारी गुफ्तगू के बाद ये ना कह के जी मौलाना कह रहे थे हजरत मुस्लिम को बहुत जिक्र हो गया ना, जितना हो उतना कम, लेकिन हम बात कर रहे हैं कि दो और नुमाइंदे भी गए थे जो इमाम हुसैन के ही नुमाइंदे थे, हम उनका जिक्र कर रहे हैं, इनके जिक्र के खिलाफ नहीं कर रहे, इनको कम करना नहीं चाह रहे। और यहां पर डिस्कशन होता है कि हजरत मुस्लिम पहले शहीद हुए या वो पहले शहीद हुए, क्योंकि हजरत मुस्लिम मुहासरे में आ चुके थे और छुपे हुए थे। इसी दौरान इमाम हुसैन ने अपने सफीर को भेजा था जनाब हजरत अब्दुल्लाह इब्ने यख्तर को, और अब्दुल्लाह इब्ने यख्तर इमाम हुसैन के इतने करीबी थे कि जनाब अब्दुल्लाह इब्ने यख्तर को कहा जाता था रज़ीउल हुसैन, ये हुसैन के दूध शरीफ भाई हैं, लेकिन दूध शरीफ नहीं है, ये अरबी में कहा जाता था रज़ीउल हुसैन, और रज़ीउल हुसैन किस माना में था, दूध में नहीं, ना इमाम हुसैन ने उनकी वालदा का दूध पिया था ना इन्होंने इमाम हुसैन की वालदा का दूध पिया, यहां पर अरबी में कहा जाता है रज़ीउल मुद्दत। रज़ीउल मुद्दत के क्या माना है, अगर एक ही घर में दो बच्चे एक दो दो तीन तीन दिन के फासले से या एक हफ्ते के दरमियान पैदा हो तो इन दोनों बच्चों को कहा जाता था रज़ीउल मुद्दत, ये भाई हैं, महरम नहीं होते थे,
महरम है, सगे भाई महरम है दूध की वजह से, लेकिन इनको कहा जाता था ये भी भाई है, लेकिन कैसे भाई है, मोहब्बत के एतबार से, क्योंकि ये एक ही घर में पैदा हुए हैं एक हफ्ते के फासले से। जनाब अब्दुल्लाह इब्ने अख्तर की वालिद और वालिदा हजरत फिज़ा की तरह से थे, बड़े दर्जे के, लेकिन रसूल अल्लाह जनाब सैयद और मौला इमाम अमीरुल मोमिनीन और इमाम हसन इमाम हुसैन की खिदमत अंजाम देते थे फखरिया एतबार से, और इनके घर में बच्चे की विलादत हुई थी इमाम हुसैन के फौरन साथ साथ, उनका नाम था अब्दुल्लाह इब्ने अख्तर, इमाम हुसैन के बड़े गहरे दोस्त और बड़े करीबी अफराद में से थे। जब जनाब मुस्लिम का मुहासरा हुआ तो जनाब हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अख्तर को भी इमाम ने भेजा, और बाद जगह डिस्कशन है कि अब्दुल्लाह इब्ने अख्तर पहले शहीद हुए, क्योंकि अभी इमाम जनाब अकील कूफे में पिनहा थे, अभी जनाब अकील तक हाथ नहीं पहुंच पाया था उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद का, जनाब अब्दुल्लाह इब्ने अख्तर को पहले कत्ल कर दिया गया था। इसी तरीके से एक और हस्ती थे कि जिनका नाम है जनाब कैस बिन मुसहर सैदावी, ये भी इमाम हुसैन का लेटर लेके गए थे नुमाइंदे से, और इस पर अगर आपको तफसील से देखना हो तो ईरान की फिल्म बन चुकी है सफीर के नाम से, और वो जो फिल्म बनी है वो जनाब मुस्लिम बनेंगे, वो फिल्म है जनाब हजरत कैस बिन मुसहर सैदावी की असदी पर, और इन दोनों के बारे में एहतमाल दिया जाता है कि ये दोनों हजरत मुस्लिम से पहले शहीद हुए, या ये कि जनाब अख्तर अख्तर पहले शहीद हुए, फिर जनाब मुस्लिम शहीद हुए, फिर जनाब कैस बिन मुसहर सैदावी शहीद हुए, लेकिन फिर आखिर ये तीनों के तीनों इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के नुमाइंदे थे, इन तीनों को बुलंदी से जो है फेंका गया, और इन दो के साथ शर्त लगाई गई थी कि अगर तुम्हें अपनी जान बचानी है तो एक काम करना होगा, और काम ये करना होगा कि बुलंदी पर जाओ और अली इब्न अबी तालिब और हसन इब्न अली को हुसैन इब्न अली पर लानत भेजो। तो जनाब अब्दुल्लाह इब्ने अख्तर से शर्त रखी गई तो उन्होंने कहा कि सही है, या नाम बताओ किनके नाम लेटर थे, या अली इब्न अबी तालिब और हसन इब्न अली और हुसैन इब्न अली पे लानत भेजो, उन्होंने कहा ये कर दूंगा। अब जब बुलंदी पे ले गए जनाब अब्दुल्लाह इब्ने अख्तर को, तो उन्होंने अल्लाह सुभान व तआला की हमद सना की, सलवात भेजी, मौला अमीरुल मोमिनीन इमाम हसन और इमाम हुसैन पर सलवात भिजवाई, उनके फजाइल बयान किए मुआविया पर और यजीद पर और उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद और उसके बाप पर जो है लानत भेजी, और पैगाम दिया कि तैयार हो जाओ, इमाम हुसैन मक्के से चल चुके हैं। ये कहना था कि जनाब अब्दुल्लाह इब्ने अख्तर को बुलंदी से फौरन इसने इशारा किया, उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद ने वहां से उनको फेंका गया, और जमीन पे आने के बाद अभी उनका दम भी नहीं निकला था कि उनके सर को तन से जुदा किया। यही आलम जनाब कैस बिन मुसहर सैदावी के साथ हुआ, लेकिन एक मजलूमियत जनाब मुस्लिम की अलग थी, जनाब मुस्लिम मौला अमीरुल मोमिनीन के भतीजे भी थे, मौला अमीरुल मोमिनीन के दामाद भी थे, जनाब रुकैया बिन अली के शोहर थे, अजरकुम अल्लाह फकीह अहले बैत थे, इमाम हुसैन के साथी भी थे, चचाजाद भाई भी थे और बहनोई भी थे, अजरकुम अल्लाह। एक वक्त आया कि मुफक में लोगों ने बैत तो की, लेकिन कूफे के हालात इतने सख्त थे कि बड़ी तादाद फिर उनका साथ ना दे सकी। अब जाने तवज्जो रहे, कूफे में सब उस वक्त वहां पर शिया नहीं थे, कूफे में बहुत बड़ी तादाद थी कि जो माविया की फौज की थी, क्योंकि माविया की फौज के 30,000 अफराद मुकाबला की छावनी में रहते थे, उन सब के घर वाले इसी कूफे में रहते थे, और इमाम हुसैन को बुलाने वाले असहाब भी थे और ताबईन भी थे, क्योंकि ये जो आमतौर पे कहा जाता है किसी ने धोखा दे दिया, इमाम हुसैन का जो साथ देने वाले थे उन्होंने उस वक्त भी साथ दिया, और कुछ निकल के बाद में करबला भी पहुंचे, और यही वो अयाम थे कि जिनके बारे में आमतौर पर तवज्जो नहीं रहती, जनाब मुस्लिम के साथ के बाद, जनाब मुस्लिम से कुछ दिन पहले शहादत हुई जनाब मैसम तम्मार की, वो भी उन्हीं लोगों में से थे जो मौला अमीरुल मोमिनीन के हक में खड़े हुए, इमाम हुसैन के हक में खड़े हुए। एक वक्त आया कि जनाब मुस्लिम की शहादत की खबर पहुंची, जब इमाम रास्ते में थे और बाज़ मकातिल में बयान हुआ कि जनाब मुस्लिम की साहबजादी को बुलाया, गले से लगाया, बाज़ दफा ज़हन में लोगों के सवाल आता है कि जनाब मुस्लिम चचाजाद भाई थे, उनकी बच्ची को कैसे अपनी गोद में बैठा सकते हैं या प्यार किया हो, तो जहन में रहे कि जनाब मुस्लिम चचाजाद भाई थे, लेकिन उनकी जौजा यानी इस बच्ची की वालदा इमाम हुसैन की बहन थी, जनाब मुस्लिम की जौजा का नाम था रुकैया बिनत अली, और रुकैया बिनत अली के दो बेटे भी करबला में शहीद हुए, और ये बच्ची के जिसका नाम
हमीदा या आतका था कि जिसके साथ इमाम हुसैन ने इजहार मोहब्बत किया जनाब मुस्लिम की शहादत के बाद, ये बच्ची भी असल आशूर कत्ल हो गई। अजर को मल्ला के जनाब मुस्लिम तन्हा रह गए, कभी जनाब हानी को कत्ल किया, कभी और बाज मोमिनीन शहीद हुए और उनसे पहले जनाब मैसम तम्मार शहीद हुए। एक वक्त आया कि जनाब मुस्लिम तन्हा रह गए। वजह यह थी कि उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद इतना सख्त था और खून बहाने वाला था कि किसी को किसी की माँ ले गई, किसी को किसी की बीवी ले गई, किसी को किसी की बेटियां ले गई, क्योंकि जनाब मुस्लिम कयाम कर चुके थे। एक वक्त आया कि जनाब मुस्लिम तन्हा रह गए, यहां तक कि गली के कोने पर एक दरवाजे के पास बैठ गए। एक खातून ने आके दरवाजा खोला और सवाल किया कि अजनबी, शहर के हालात खराब हैं, अपने घर को जाओ। तो जनाब मुस्लिम ने फरमाया कि जिसका घर ना हो वो कहाँ जाए। तो खातून के जिसका नाम तोआ था फरमाया कि कहाँ के रहने वाले हो, क्या अजनबी हो? कहा कि हाँ। कहाँ के हो? कहा हिजाज का। तो खातून का दिल धड़कने लगा, पूछा हिजाज में कहाँ के? तो कहा मदीने का। तो खातून और बेचैन हो गई, कहा मदीने में किस खानदान के? तो कहा बनी हाशिम का। फिर अपना तारुफ कराना था कि मोमिना ने घर में बुला लिया, मौला की चाहने वाली थी। घर में बुला लिया, जनाब मुस्लिम को कुछ पानी दिया, खाना दिया, जनाब मुस्लिम इबादत में मसरूफ हुए। इसी दौरान बाज़ का बयान हुआ कि बेटा या दामाद आया कि जो दुश्मनों के हाथों गिर चुका था। एक वक्त आया कि जनाब मुस्लिम की इबादत की और दुआओं की आवाज़ उस शख्स तक पहुंची, उसने जाके उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद के अफराद को खबर दी। खबर का आना था कि घर के का मुहासरा शुरू हुआ। जनाब मुस्लिम को यह गवारा ना हुआ कि मोमिना के घर का मुहासरा हो, क्योंकि उनके दिल पे गम बैठा हुआ था। बाद रसूल अल्लाह फातिमा के घर का मुहासरा हो चुका था। अज्र को मल्ला, शायद जनाब मुस्लिम ने सोचा हो कि जिस तरह से फातिमा के घर की हुरमत पामाल हुई, आज ऐसा ना हो कि मेरी वजह से दोहा के घर की हुरमत पामाल हो जाए। तलवार संभाली और घर से बाहर निकल आई। हर जाने से जनाब मुस्लिम को घेर लिया गया। मकातिल में नकल हुआ कि फौज पे फौज बुलाई गई, और जब उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद ने कहा कि एक शख्स से मुकाबले के लिए इतने लोग, तो कहा कि वो शख्स कोई आम फर्द नहीं है, वो बनी हाशिम का और हैदर कर्रार का दामाद भी है, हैदर कर्रार का भतीजा भी है। अज्र को मल्लाह। लेकिन इसी दौरान जनाब मुस्लिम जख्मी भी हो चुके थे। इसी दौरान जनाब मुस्लिम भूख और प्यास में शदीद मुब्तला भी थे। इसी तरह से बाज़ जगह बयान हुआ कि जनाब मुस्लिम को तीर भी लगा, जब तलवार का वार भी हुआ, अब जनाब मुस्लिम समझ नहीं पा रहे थे। यहां तक कि जनाब मुस्लिम के लिए गढ़ा सा खोद दिया गया, और बाज़ जगह बयान हुआ कि दीवार के पीछे से नेज़े से हमला किया गया या तलवार से हमला किया गया। अब जनाब मुस्लिम समझ ना पाए, जनाब मुस्लिम पे हर जानिब से हमले हुए, शदीद जख्मी हो गए। एक वक्त आया कि जनाब मुस्लिम को बांध के उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद के दरबार में ले जाया गया। अब जब दरबार में ले जाया गया तो कुछ लोगों ने कहा कि ऐ उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद, तुमने देखा कि मुस्लिम ने तुम्हें अमीर के सलाम नहीं किया। तो जनाब मुस्लिम ने फरमाया कि मैं कैसे सलाम कर सकता हूं इस शख्स को, मेरा अमीर मेरा इमाम तो हुसैन है। अज्र को मल्लाह। एक वक्त आया कि जनाब मुस्लिम से कहा गया कि अली से बरात का इजहार करो, हसन हुसैन से बरात का इजहार करो, ये कैसे मुमकिन था? अब एक वक्त आया कि जनाब मुस्लिम को इदारुल अमारा की बुलंदी पे ले जाया गया, हाथों को बांध दिया गया, एक तलवार का वार हुआ, अभी दम ना निकला था कि जमीन पे आए। इसी दौरान सरतन से जुदा किया गया, या जनाबे मोहसिन, आपको बुलंदी से जमीन की जानिब फेंका गया, हाथ बंधे हुए थे, सरतन से जुदा हो गया। जिस तरह से हुसैन इब्न अली का सर तन से जुदा हुआ, आप चेहरे के बल जमीन पे गिरे। जिस तरह से के बाजू कलम होने के बाद जनाबे अब्बास जमीन पे तशरीफ लाए, अज्र को मल्लाह, किस तरह से हम
پر کس طرح سے ہم تسلی دیں, کس طرح سے ہم پہنچا دیں جناب مسلم کو, ہماری کیا مجال کے ہم تسلی دے سکیں. لیکن ایک جملہ کہیں گے, یا جناب مسلم آپ تنہا ہیں, غریب الوطن ہیں, نرمے آزاد ہیں, لیکن آپ کے سامنے آپ کی بہنوں کی چادریں نہ چھڑیں گی, آپ کے سامنے آپ کی پھوپھیوں کو تازیانے نہ پڑیں گے, آپ کے سامنے آپ کی بہنوں کے گوشوارے نہ چھینے جائیں گے. ایک وقت آیا کہ جناب مسلم کی روح جسم سے بلند ہو گئی, پرواز کر گئی. ایک ایسا وقت تھا کہ کوئی جناب مسلم پر رونے والا نہ تھا. یا جناب مسلم اگر کوئی بظاہر رونے والا نہیں تو فاطمہ آپ پہ گریا کرنے والی ہیں, فاطمہ آپ پہ رو رہی ہیں, کل بھی آپ پہ روتی تھی, آج بھی آپ پہ رو رہی ہیں. لیکن وہ وقت عصر عاشور کا بڑا عجب ہے, آپ کی بیٹیاں آپ کے سامنے نہیں, آپ کی بیویاں آپ کے سامنے نہیں, لیکن حسین کی عجب مظلومیت ہے, سینے پہ شمع سوار ہے, ایک ہاتھ میں خنجر ہے, دوسرے میں ریش مبارک ہے, بس مسائل ختم ہو گئے, لیکن نگاہ میں کی جانب ہے, کیونکہ حسین جانتے ہیں یہاں میرا سر تن سے جدا ہوگا, وہاں میری بہن زینب کا خیمہ جلے گا, بہنوں پہ تازیانے پڑیں گے, تماشے پڑیں گے.